यदि कर्म तेरे पावन है सभी, डूबेगी नहीं तेरी नाव कभी। तेरी बाह पकड़ने को वो भेष बदल के आएगा, पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। भाई गाना भी सही लगाया है किस यार इस रूप बंदे ने तो। में आकर नारायण मिल जाएगा। आप लोग भी करके कभी देखिए भाई क्या होगा।